कते इजीली कर दिया। याद आ रहा है ला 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 दो लफ्जों की है दिल की कहानी या है मोहब्बत या है जवानी ला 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 बिना शूज पहने जाएंगे तो आपको झेलनी। अभी हम जा रहे हैं वाटर रोलर पे। टिकट काउंटर से हमने टिकट ले ली है और चलिए चलते हैं एक एडवेंचर ट्रिप पे। टिकट कहाँ है? टिकट कहाँ है? अच्छा टिकट तो दिल्ली नहीं मैंने यार। टिकट टिकट दे दीजिए भैया। इसलिए लगा रखा हमने अभी सारी व्यवस्था। हाँ झूठ बताते हैं गाइस। अब हम ऐसे हिलने वाले हैं, हिलने वाले हैं। मजा आया हमें देखते हुए। गाइस गो गो गो। आई एम मेकिंग योर वीडियो। हाँ कमिंग कमिंग कमिंग। बस नहीं सभी आएंगे 6। हाँ अभी तो वो आएंगे ना। आराम से अभी चढ़ने दीजिए पहले तो। लेट जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। अरे बैठ जाओ, बैठ जाओ। रुक जाइए। तो गाइस ये 2 3 वुडलैंड वाटरफॉल हम यहाँ पे आए हैं और वहाँ देखिएगा कितना सुंदर नज़ारा है।
आधा घंटा बाकी है, आधे घंटे में जितना एंजॉय। प्यार का नगमा है।